हेलो फ्रेंड्स, ये है पेट्रोल कैप और इसको खोलूंगा, थोड़ी सी आवाज़ सुनना आप। फील हुआ? मतलब कई बार इसके अंदर वैक्यूम क्रिएट रहता है बहुत ज़्यादा। आप ऐसे खोलोगे तो एकदम सक्शन की आवाज़ आएगी, वो इसके अंदर होना चाहिए। कई बार इस प्रेशर का सही ना बनना भी रीज़न हो जाता है हमारी कार के अंदर मिसफायर आने का या फिर पिकअप ना मिलने का। समझाने जाऊँगा तो बहुत लंबा हो जाएगा, लेकिन हाँ, कभी अगर ऐसा हो तो इस चीज़ को भी चेक करा लीजिए। छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी, अगर अच्छी लगी तो यहाँ पे लाइक ज़रूर कर दीजिएगा।